ये पेज मार्क करने के लिए बहुत टफ था। एक रैंडम पेज बहुत ही अच्छा खुला जो आप लोग को बहुत ही अच्छा आइडिया दे सकता है कि कैसे हम किताब पे ही नोट्स बना सकते हैं। ये पेज नोट्स बनाने के लिए बहुत ही गंदा पेज है, बहुत ही टफ पेज है। After the prehistoric age, several elements mark the beginning of historical period. These are settlements of large-scale rural communities which carry on plow agriculture. The dawn of history in the deep south, ये chapter है। तो obviously एक बात समझ में आ गई, the settlements of large scale in rural communities is one subtopic in this. Rural communities in agriculture with the help of iron share, formation of state system, rise of social class, use of writing, use of metal money, beginning of written literature. एक बार मैं पेज पढ़ देती हूँ। All these phenomena are not found at the tip of the peninsula with the Kaveri Delta as per the nuclear zone until about the 2nd century BC. Up to this period, the upland portion of the peninsula were inhabited by people who were called megalith builders. They are known not from their actual settlement, which are rare, but from their graves. These graves are called megaliths because they were encircled by big pieces of stone. They contain not only skeletons of people who were buried, but also pottery and iron objects. इस पेज को जितनी देर पढ़ा मैंने इस पेज को broadly तीन broad ideas में divide कर लिया। नंबर वन, ये सेटलमेंट्स कैसी थी, इन सेटलमेंट्स में जो ये मेगालिथ्स थे ये क्या थे और इनके मेगालिथ्स के फीचर्स क्या थे, ये मेगालिथ्स किस प्रकार के थे। नंबर टू, ये किस एरिया में हुआ, और ये नंबर थ्री, ये किस एज में हुआ। इस पूरे पेज पे ये तीन चीजें लिखी हुई हैं। जनरली बहुत सारी किताबों में आपको ये अच्छे से ऑर्गेनाइज मिल जाएगा। एनसीईआरटी बुक्स पे मेरी हमेशा शिकायत रही है, पर्सनल शिकायत, की ऑर्गेनाइज नहीं होती है और ये प्रॉब्लम को थोड़ा बढ़ाती है कि काफी बच्चों के लिए। तो ये किताब, ये पेज भी इसी मेरी शिकायत को प्रूफ करता है कि ये जो तीन बातें इस पेज पे लिखी हुई हैं, ये बातें इस पे ऑर्गेनाइज करके लिखी जा सकती थी, लेकिन ये ऑर्गेनाइज करके नहीं लिखी गई। सबसे पहला चीज इस पे लिखा गया है कि ये सेटलमेंट किस प्रकार की थी, वो मेगालिथ का क्या मतलब है और मेगालिथ कहाँ था, किस प्रकार का था। तो आते हैं इस किताब इस पेज पे, दी सेटलमेंट्स ऑफ लार्ज रूरल कम्युनिटीज विच कैरी द large rural communities which settlements which carry on plow agriculture with help of iron share, large rural communities which carry on plow agriculture with the help of the agriculture with the help of the iron share, formulation of state system, rise of social classes, use of writing, use of metal money, beginning of written literature. एक बात ये हुई कि ये मेगालिथ क्या था। इसके बाद इसी चीज को यहाँ नीचे लिखा गया है, obviously the practice of burying goods in the graves with the dead bodies was based on the belief that, यहाँ देखिए, क्योंकि मैंने ये पेज को पढ़ लिया और ऑर्गेनाइज कर दिया अपने माइंड में तुरंत 5 मिनट में, इसलिए मैं अब आपको ऑर्गेनाइज करके बता रही हूँ। इसी तरह से आपको भी ऑर्गेनाइज करना है उस चीज को, इसी तरह से नोट्स बनते हैं। Obviously the practice of burying goods in the graves with the dead bodies was based on the practice of burying goods with the graves with the dead bodies was based on the belief that the dead would need all these in the next world. These goods give us an idea of their sources of livelihood. We find arrowheads, spearheads, and also sickles. All these are made of iron. Tridents, which later came to be associated with Shiva, have also been found in the megaliths. However, compared to the number of agricultural tools that were buried, these were meant for fighting and hunting and are large in numbers. This would show the megalith people did not practice an advanced type of agriculture. इतना चीज हमको इस megalith से पता चलता है। ये इस किताब में यहाँ दो जगह लिखा हुआ है, ठीक है? मतलब megalith क्या था, उसमें क्या बरी था, किसको megalith बोलते हैं, कहाँ क्या, megalith का मतलब क्या था। दूसरी चीज इस किताब में लिखा हुआ है, इस पेज पे लिखा हुआ है कि ये किस एज में ये चीज जो है, ये मतलब मेगालिथ्स किस एज में मिलते हैं हमें हिस्ट्री में। कावेरी डेल्टा एज द न्यूक्लियर जोन अंटिल अबाउट द 2nd century BC, एक यहाँ पे लिखा है ये बात और एक यहाँ पे लिखा है, द मेगालिथ्स इन फाउंडर ऑन अपलैंड, ये द बिगनिंग ऑफ मेगालिथ कल्चर कैन बी ट्रेस्ड टू सिरसा, ये बट इन मेनी केस द मेगालिथ फेस लास्टेड फॉर अबाउट द 5th to the 1st century BC, इन अ फ्यू प्लेसेस द फेस परसिस्टेड इवन एज लेट एज द अर्ली सेंचुरीज ऑफ क्रिश्चियन एरा। तो दूसरा चीज हो गया, ये एज कहां तक लास्ट की मेगालिथ्स की। तीसरा चीज इसके इस पेज पे क्या लिखा गया है, अप टू दिस पीरियड द अपलैंड पोर्शन ऑफ द सॉरी कि इसका एक्सटेंट क्या था, कहां पे फैला ये मेगालिथ कल्चर,
कितने बच्चों को मेरी बात समझ में आ रही है? किसी को कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है? आपको समझ में आ रही है? किसी को कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है क्या? नहीं आ सकता है, हो सकता है नहीं समझ में आया, ऐसा कोई बड़ा अपराध नहीं कि नहीं समझ में आया। ये पॉइंट कैसे बने? कितने कोई बच्चा है जिसको बिल्कुल समझ में नहीं आ रहा कैसे पॉइंट बन सकते है? कोई बच्चा? हो सकता है, ऐसा नहीं है। अभी आप मुझे फिजिक्स की इक्वेशन लिख के दे दोगे मुझे ऐसा ही लगेगा। All these phenomena were found at the tip of peninsula of का। हम लोग एक अगला पेन ले लेते हैं, एक पेन और दे दीजिए ना। हाँ, इसका तो कलर चेंज हो जाता है। लुक एट मी द ओल्ड पर्सन टाइप ऑफ थिंग। इसका कलर चेंज करो, पिंक कलर, ठीक है? तो ये हो गया आपका फर्स्ट ऑफ ऑल वी मार्क्ड व्हाट आर मेगालिथ्स, देन वी मार्क्ड व्हाट इज एक्सटेंट, एंड नाउ वी कैन मार्क ऑल दिस फिनोमेना नॉट फाउंड एट द टिप ऑफ पेनिनसुला विद द कावेरी डेल्टा एज द न्यूक्लियर जोन अंटिल अबाउट द सेकंड सेंचुरी बीसी। कावेरी डेल्टा में मिला, फिर कहां मिला हमें? ये कहां मिला? मेगालिथ्स आर फाउंड इन ऑल अपलैंड एरियाज ऑफ पेनिनसुला बट देयर कंसंट्रेशन सीम्स टू बी इन ईस्टर्न आंध्रा एंड तमिलनाडु। This is this Chola Chera Panda ye mentioned in the Ashokan inscription were probably in the late Megalithic period of Medil culture. The Megalithic people in the southern districts of Tamil Nadu had certain peculiar characteristics. They buried in the skeletons of the dead in the urns. Acha ha, burned skeletons in the dead of the urns. To ye to ho gaya mera yellow thing. Kaha gaya? Ye yellow tha. They burned certain characteristics of the dead of the urns made of red pottery in the pits. In many cases these ones are not surrounded by stone circle and grave goods were not too many. ठीक है, so तीन पार्ट में मैंने डिवाइड कर दिया। किस बच्चे को समझ में आया? उस बच्चे को समझ में आया मैंने किन तीन पार्ट्स में डिवाइड किया? इसको बताएंगे क्या तीन पार्ट्स में डिवाइड किया? किस किस तीन पार्ट्स में ऑर्गेनाइज किया? नहीं समझ में आया। टाइम पीरियड, एरिया एंड व्हाट वर मेगालिथ्स। इसको इसी किताब पे इसी पेज पे बना दिया। अब मुझे बनाने में कितनी देर लगी? 3-4 मिनट। ऐसे आपको बनाना सीखना होगा। ये किताब अनऑर्गेनाइज्ड है, एनसीईआरटी हमेशा अनऑर्गेनाइज्ड होती है। मुझे एनसीईआरटी से बहुत शिकायत है, लेकिन एनसीईआरटी पढ़नी पड़ेगी फिर भी। और एनसीईआरटी के अलावा ऐसी अच्छी किताबें होती है जो बहुत ऑर्गेनाइज्ड होती है, इसीलिए मैंने बिपिन चंद्रा मांगी थी, फ्रीडम स्ट्रगल वाली किताब बिपिन चंद्रा। 90% बच्चे जो इवन पास भी करते हैं वो नहीं पढ़ते हैं, लेकिन इट इज अ ब्यूटीफुल बुक, ब्यूटीफुल बुक। पढ़ोगे तो कहानी है, कहानी जैसे बढ़ती है वैसे कहानी की तरह बढ़ती है वो किताब, मजा आ जाता है। और ऐसे पॉइंट वाइज ऐसे बढ़ती है ना वो किताब प्रेम से, कि आप उसके साथ पढ़ना सीख जाओगे, उस किताब के साथ वो किताब आपको पढ़ना सिखा देगी। तो ऐसे आप अपने पॉइंट्स को अपने उसी पेज पे वही के वही ऑर्गेनाइज कर सकते हैं, और फिर उससे ये काम फास्ट हो जाएगा। ठीक है, इसको करने में जैसे आपको क्या मतलब प्रैक्टिकली आपको क्या इसमें बाधा या समझ में नहीं आता है, जैसे क्या आपने अगर जैसे तैयारी कब शुरू करी है बताइए, बताइए आपने तैयारी कब शुरू करी है? वन से टू मंथ पहले। आपने तब से वन से टू मंथ तक क्या किया है ये बताइए। अच्छा ठीक है, बताते हैं उसके बारे में, लेकिन आपने क्या किया अभी तक एक से टू मंथ में क्या किया है? इसको पूछिए, बैठ जाए क्या? आई एम ओल्ड पर्सन नाउ। हाँ, आपने एक से टू मंथ्स में क्या किया ये बताएंगे। एक से टू मंथ्स में करने के लिए आपने जैसे क्या किया अभी तक, आपकी क्या प्लान थी, कैसे कर रहे, हाउ यू आर गोइंग अबाउट इट, कैन यू जस्ट टेल मी? आई मीन इसमें कोई शर्माने वाली बात नहीं है, कोई बुरी बात नहीं है, कोई खराब बात नहीं है। और हर बच्चे को जब समझ में नहीं आता है तो वो शुरू शुरू में सोचता है कि हम कैसे करें क्या नहीं करें। इनफैक्ट अभी मैं आते हुए आपके जो ये चेयरमैन है अभिनव, इनको बता रही थी, माई डॉटर्स बोथ ऑफ देम आर गुड स्टूडेंट्स टचवुड। तो हम उसको बता रहे थे कि हमारी बच्ची जब फर्स्ट सेमेस्टर में गई तो उसके सिर्फ 72% मार्क्स आए, और वो बहुत घबरा गई, कांपने लगी जब मार्क्स देखे। मैंने भी सोचा था आ ही जाएंगे इसके मार्क्स, ठीक ही है, ये गुड स्टूडेंट है। उसने भी ध्यान नहीं दिया, मैंने भी ध्यान नहीं दिया, गुड स्टूडेंट में तो उसके मार्क्स सिर्फ 72% आ गए। देन आई रियली टोल्ड हर हाउ टू फोकस ऑन द सब्जेक्ट, हाउ टू गो अबाउट दिस मटीरियल, आपको कैसे मार्क्स आएंगे, कैसे आपको करना है, ये कैसे करना है। ये बात है मेंस की तैयारी की, इसलिए मैं अभी आप लोगों से डिस्कस नहीं कर रही हूँ। इन हर फाइनल एग्जाम्स इन क्लास 12th शी गॉट 97% मार्क्स इन हर बोर्ड एग्जाम्स। तो होता क्या है कि एवरी स्टूडेंट शुरू में उनको नहीं समझ में आता है, और ये कोई क्राइम नहीं है, ये कोई गलती नहीं है, इसीलिए कोचिंग सेंटर होते हैं, इसीलिए गुरु होते हैं।
तो आप मुझे बताएं, जैसे कोई भी बच्चा अपनी जर्नी बताएं, आपने एक से दो महीने में क्या किया। सो दिस चाइल्ड हु जस्ट आस्क्ड मी कि आपकी सिविल सर्विसेज का एक्सपीरियंस कैसा है, तो यू कैन जस्ट लुक एट, हैव अ लुक एट माय एक्सपीरियंस। वन रिमेंस बिजी विद लॉट ऑफ ऑफिशियल टास्क। मैम, गुड आफ्टरनून। अभी दो दिन पहले से मैं हिस्ट्री पढ़ रहा हूं। आप हिस्ट्री पढ़ रहे हैं? मेडिवल है। मेडिवल? मेडिवल। हां, तो होता क्या है मैम कि अभी हम मुगल की बात पढ़ रहे हैं। अच्छा, तो दिल्ली सल्तनत का बोलते जा रहे हैं। हां, और अभी मुगल के बारे में पूरा कॉन्फिडेंट है। बहुत अच्छा बोल रहा है बच्चा, ये बहुत सही बोल रहा है। हर बच्चे के साथ ये प्रॉब्लम होती है, हर बच्चे के साथ ये प्रॉब्लम होती है। इसी के साथ ये जो एक कंसर्न टॉपिक था कि आप, हम एक सब्जेक्ट पढ़े कि हम दो सब्जेक्ट पढ़े एक साथ। मेरा मानना है कि एक सब्जेक्ट बेस्ट होता है। आप कम से कम उसको जैसे 4-5 टॉपिक्स कवर कर लीजिए, 8 टॉपिक, जितना भी आपको पेशेंस है, मन है, इंटरेस्ट आ रहा है, कवर कर लीजिए। कवर करके फिर 8-10 टॉपिक दूसरे कवर कर लीजिए, और इस तरीके से आप मैक्सिमम दो सब्जेक्ट एट अ टाइम। खास करके अगर आपके सब्जेक्ट नए हैं, जैसे जिस बच्चे ने हिस्ट्री नहीं पढ़ी है तो उसको हिस्ट्री और पॉलिटी नहीं पढ़ी है, हिस्ट्री और पॉलिटी दो इज मोर देन एनफ टू हैंडल एट अ टाइम। अगर आप साथ में, अगर आपने वो नहीं पढ़ा है, ज्योग्राफी नहीं पढ़ी, तो टू सब्जेक्ट्स आर मोर देन एनफ टू हैंडल एट अ टाइम। बट उसको ऐसा मत कीजिए कि एक घंटा ये पढ़ लिए, दो घंटा वो पढ़ लिया, आधा दिन पढ़ लिया, आधा दिन वो पढ़ लिया। उससे क्या होता है ना कि when you get into the groove, when you go deep, when you go, when the thing gets started, when it gets imbibed in your, mindset, जब आप उसमें डूबने लगते हैं तब तक आप फिर उसको छोड़ने का समय सा आ जाता है। मेरी पर्सनल मानना है कि हमको कम से कम जैसे 7-8 दिन तक एक ही टॉपिक पढ़ना चाहिए। ये बात किसी बच्चे ने पूछी, उसको आंसर कर देती हूँ, इस बच्चे को मैं आंसर कर देती हूँ। ये बहुत कॉमन प्रॉब्लम है, ये खाली आपके साथ नहीं हो रहा है, ये सबके साथ होता है, ये बहुत सही प्रॉब्लम है। अगर आपको भूलने की चिंता है तो पहले तो इस बात से ये प्रूव होता है कि आपको चिंता है, जो बहुत अच्छी बात है। आपको लग रहा है कि आपको नहीं भूलना चाहिए, ये बात भी बिल्कुल सही है। इसके 2-3 उपाय हैं, आप क्यों नहीं भूलेंगे, अगर आप मेरी बात सुनेंगे तो आप नहीं भूलेंगे। आप कैसे नहीं भूलेंगे? नंबर वन, आप जितना पढ़ रहे हैं उसको बार बार मल्टीपल टाइम्स ऑफ फास्ट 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 पीछे जाकर के रिवाइज करने की कोशिश कीजिए। फॉर एग्जांपल, अभी मेरे पास ये सब रेडी नॉलेज मेरे माइंड में नहीं है, लेकिन लेट अस गो अबाउट अकबर्स दीन इलाही। सो इफ वी गो अबाउट अकबर्स दीन इलाही, तो हम सोचेंगे कि हमने उसको क्या क्या पढ़ा। उसमें हमने उसके जो फेमस पोएट्स वगैरह जो उसके उसमें आए थे वो पढ़ा, फिर कॉन्क्वेस्ट, फिर उसके मैरिजेस, फिर उसका बिल्डिंग्स वगैरह जो उसने बनाई जिसमें उसने सेक्युलर फीचर्स डाले, फिर हिज इंटरेस्ट इन पेंटिंग्स, म्यूजिक एंड भक्ति मूवमेंट विच केम राइट एट दैट टाइम एंड अकबर सपोर्ट टू ऑल दिस थिंग्स। ठीक है, कुछ और पॉइंट्स होंगे इसमें क्या? और भी कुछ होंगे? मुझे याद नहीं आ रहे। नाउ अब अगर हमने दो पॉइंट्स इसमें से रेडी कर लिए, सपोजिंग भक्ति मूवमेंट, द पोएट्स विच वर देयर एंड आर्किटेक्चर, 3 टॉपिक्स तैयार कर लिए। So these are 3 subtopics in a topic. अब इन 3 subtopics को फिर एक बार रिवाइज कर लीजिए अपने मन में, फिर next 3 subtopics रिवाइज कर लीजिए, फिर उसके बाद 6 के 6 subtopics फिर रिवाइज कर लीजिए, और उसके बाद भगवान पे छोड़ दीजिए, next topic पर चले जाइए, और exam से पहले की revision पे बहुत ध्यान दीजिए, फिर उसके बाद नेक्स्ट अटेम्प्ट में वो रिवीजन को और अच्छा कर लीजिए, फिर तीसरे अटेम्प्ट में और अच्छा कर लीजिए। एक चीज़ हम बोलेंगे कि अगर आप 2 महीना से खाली मुगल पढ़ रहे हैं तो ये पढ़ रहे हैं तो वो पढ़ रहे हैं, तो आप बहुत स्लो पढ़ रहे हैं, और बहुत स्लो पढ़ना भी एक कारण है कि आप भूल रहे हैं। अब आज हम मुगल पढ़ लिए, भक्ति मूवमेंट पढ़ लिए, कल हम चले गए सूफी पढ़ने, तो परसों हम चले गए आर्किटेक्चर पढ़ने, और जहांगीर पढ़ते पढ़ते तो 6 हफ्ते बीत गए। मुगल से शुरू, अगर अकबर से शुरू हुए तो जहांगीर तो है ना, तो लिटरली जितना मुगल्स ने 200 साल रूल किया तो उतना साल अब मुगल ही पढ़े जा रहे हैं, तो फिर क्या फायदा उस पढ़ने का? इसे पढ़ने से नहीं होगा ना, उससे होगा भी नहीं और उससे आप भूलेंगे भी ज्यादा, बिकॉज द स्पेस विच योर माइंड इज ऑक्युपाइंग समवेयर एल्स, योर माइंड इज ऑक्युपाइड समवेयर एल्स। आप कुछ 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 फालतू बकवास कर रहे हैं बीच में, जिससे कि आपका माइंड ऑक्युपाइड हो रहा है और वहाँ आप कुछ और कर रहे हैं, आपका पढ़ाई पर पूरा फोकस नहीं है, और फोकस नहीं है तो वो काम नहीं आ रहा। फिर आप हमेशा याद रखो कि रिवीजन के लिए टाइम बचाना है।
अगर आपने मतलब मैंने आपको कहा ना कि अभी आपको शायद मैंने यहाँ ये बताना मैं स्पेसिफिकली भूल गई, आपको कहा कि अगले साल एग्जाम देना है, फिर मैंने कहा 9 महीने का प्लान बनाइए, तो बाकी 3 महीने क्या करना है? बाकी 3 महीने रिविजन के लिए रखने हैं, रिविजन के लिए, पहले प्रीलिम्स के रिविजन के लिए रखने हैं और फिर जो प्रीलिम्स और मेंस के बीच का टाइम आता है उसमें मेंस के रिविजन के लिए रखने हैं। वो रिविजन तो बहुत जरूरी है, और जब वो रिविजन करके आप एग्जाम में जाएंगे तो आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देगी, क्योंकि आप जब जो सिलेबस जिस तरह से कवर करेंगे तो आपको पहले तो उस सब्जेक्ट को आप प्रीलिम्स में रिवाइज कर लेंगे। प्रीलिम्स का एक फायदा ये है कि एमसीक्यू है, एमसीक्यू का इट इज ऑल्सो मतलब इट हैज सम काइंड ऑफ विजुअल मेमोरी ऑल्सो, तो विजुअल मेमोरी आपको हेल्प करेगी, वहाँ ऑप्शन देख के कुछ कुछ याद आ जाएगा आपको। अब फिर आपका एक बार वही चीज़ मेंस में रिवाइज हो गई, जब वो मेंस में वही चीज़ रिवाइज हो गई तो वो 20 मार्क्स प्रोड्यूस करने के लायक हो जाएगी। अदरवाइज तो आप 20 मार्क्स के का कोई मटेरियल प्रोड्यूस नहीं कर पा रहे तो कोई फायदा नहीं है। आपने प्रीलिम्स भी पढ़ लिया, आपने मेंस के लिए भी पढ़ लिया, आपने 20 में से 8 नंबर भी ले लिए, तब भी आप जीरो पे ही खड़े, जीरो पे ही खड़े आप। इससे अच्छा 20 में से 8 क्या, 5 ही ले लीजिए, 0 ही ले लीजिए, मत ही जाइए। ठीक है, प्रॉब्लम ये ना इस एग्जाम में, इट इज अ टफ वर्ल्ड, इट इज अ टफ कॉम्पिटिशन, लाइफ इज ब्रूटल, वर्ल्ड इज ब्रूटल, आई नो इट इज नॉट फेयर बट इट इज लाइक दैट। ठीक है, बोलिए और कुछ। हेलो, हाँ बोलो। मेरा नाम हर्षवर्धन है और मैम रिसेंटली देखा जाए 2016 ट्रेनिंग के बाद से पैटर्न चेंज हो गया यूपीएससी का, और क्वेश्चन एक क्वेश्चन में बहुत सारे क्वेश्चन होंगे, परस्पेक्टिव भी अलग है, हिस्ट्री भी है, ज्योग्राफी भी, इकोनॉमिक्स भी है, और जैसे 7-8 मिनट्स के अंदर 250 वर्ड्स कवर करना पड़ता है, इट्स वेरी डिफिकल्ट, और 20 क्वेश्चन पूरा करना तो और बहुत बड़ा टास्क हो जाता है। रुक जाइए एक मिनट, हो गया आपका क्वेश्चन, बोल जाइए, बैठिए। देखिए इसको मैं तब डिस्कस करूंगी जब मेंस का टॉपिक डिस्कस होगा, यहाँ मुझे प्रीलिम्स का टॉपिक डिस्कस करने को कहा गया है। ठीक है, मैं मेंस के बच्चों को जाऊंगी ये टॉपिक अभी डिस्कस करूंगी। ओके, तो प्रीलिम्स के टॉपिक के हिसाब से अभी हम डिस्कशन कर रहे हैं, हम फिर उसको वही बोलेंगे, वहां से भी वहां स्टार्ट फ्रॉम बेसिक्स ही करना पड़ता है। ठीक है, मटेरियल होगा तब ना उसको कंपाइल करोगे, तब ना उसको 200 का लिखोगे, 250 का लिखोगे, तो मटेरियल कहाँ से लाओगे, मटेरियल कहाँ से लाओगे, सवाल सिर्फ ये है। और इसीलिए कह रहे हैं प्रीलिम्स और मेंस की तैयारी एक साथ करोगे। अब मटेरियल कहाँ से लाओगे, फ्रॉम द बेस्ट पॉसिबल अवेलेबल मटेरियल इन द मार्केट। आप जाइए दिल्ली यूनिवर्सिटी में पूछिए कहाँ पे वो लोग, क्या बच्चे वो लोग किसी अच्छी किताबें पढ़ते हैं, कौन सी किताबें पढ़ते हैं कि वो लोग दिल्ली यूनिवर्सिटी में पढ़ते हैं और दिल्ली यूनिवर्सिटी इतने बच्चे पास कर देती है। वही काम रांची यूनिवर्सिटी में क्यों नहीं होता है, वही काम हजारीबाग यूनिवर्सिटी में क्यों नहीं होता है, क्यों ऐसा होता है? क्योंकि वो लोग बेस्ट मटेरियल्स पढ़ते हैं, बेस्ट मटेरियल, बेस्ट प्रोफेसर्स, बेस्ट लेक्चर्स, दे गेट द बेस्ट इनपुट, सो दे गिव द बेस्ट आउटपुट। बेस्ट इनपुट ले लो तो बेस्ट आउटपुट अपने आप आ जाएगा, सिंपल सा है। गधों का एग्जाम है, लेट मी टेल यू, ये गधों का एग्जाम है। जो गधा है जो मेहनत करेगा, भार ढोएगा, चलता रहेगा, चलता रहेगा, चलता रहेगा, वो पास कर जाएगा। इट डजंट रिक्वायर एनी काइंड ऑफ जीनियस कैपेबिलिटीज। जहाँ तक आपने बोला कि एग्जाम के क्वेश्चन में बहुत पार्ट्स आ रहे हैं, आपको मेरी बात खराब लग सकती है, अच्छी लग सकती है, कंट्रोवर्शियल लग सकती है, एग्जाम लेट मी टेल यू यूपीएससी का जब से वन सब्जेक्ट हो गया है, टू सब्जेक्ट्स छोड़ के और जनरलाइज जीके को कर दिया, एग्जाम ईजी हो गया है। इट इज ईजियर टू क्रैक देन इट वॉज अर्लियर वेन देयर वर टू सब्जेक्ट्स, सो इट इज बिकमिंग ईजियर टू क्रैक, इट इज नॉट डिफिकल्ट टू क्रैक। और यही कारण है कि बहुत सारे इंजीनियर पास हो रहे हैं, क्योंकि जिनकी कोई बैकग्राउंड नहीं थी। अभी हम इससे बात कर रहे थे कि नोट्स बनाने कैसे चाहिए, वो एक अपने आप में एक स्पेशल आर्ट है। मैं अगर शॉर्ट में बोलूँ तो मैं ये कहूँगी कि मैं अलग से नोट्स बनाने को कभी प्रेफर नहीं करती कि पूरा चीज़ को उतारिए और पूरा चीज़ को कॉपी करिए और पूरा चीज़ को दोबारा पढ़ते रहिए। मेरा ये मानना है कि आप उस मटेरियल को वहीं पे नोट्स बनाने की कला को सीखिए, वहीं पे उसी किताब के अंदर उस मटेरियल को ब्रेक करके शॉर्ट नोट्स में अपने किताब ही को एक तरह के नोट्स फॉर्मेट में बांट के डिवाइड करके फॉर्मुलेट कर पाएँ,
तो वो फास्टेस्ट तरीका हो सकता है नोट्स बनाने का। मैं अपनी बात इसलिए नहीं समझा पा रही क्योंकि भी मेरे पास इस तरह की कोई नोट्स बनाने की, क्या आपके पास बिपिन चंद्रा किताब है? है लाइए, किताब नहीं लाइए। तो अगर आप उस किताब के अंदर ही उस पॉइंट्स को मार्क करके, मेजर पॉइंट देन अगेन डिवाइडेड इनटू सब पॉइंट, उसको जब आप मार्क कर लेंगे ना, तो एक तो आपको जब आपने उसको पॉइंट्स बनाया तो पहले तो आपने उस चीज़ को बहुत ध्यान से समझ लिया, बहुत ध्यान से आपने उस काम को कर लिया। तीसरा काम, दूसरा बात ये कि आपने उसको जब शॉर्ट में लिख लिया तो एक बार आपकी लिखाई भी हो गई तो वो एक और रिवाइज हो गया। तीसरी बात, जब आपने उसको रिवाइज किया तो वो आपका जल्दी रिवाइज हो गया। और चौथी बात, वही चीज को फिर आप उसी पॉइंट फॉर्म में जब मेंस में कॉपी कर देंगे तो मार्क्स तो ऐसे आ जाते। तो किताब के अंदर ही उन नोट्स को बनाने की एक आदत डालिए, उसको मार्क करके ऐसे मार्क करना सीखिए कि वो किताब ही आपका एक नोट्स बन जाए। ताकि एक तो आपने शॉर्ट में कुछ कॉपी करेंगे तो वो अलग से फिर एक्स्ट्रा आपको कॉपी करने का मेहनत लगेगा, प्लस आप कुछ छोड़ेंगे, कुछ डालेंगे, कुछ घटाएंगे, कुछ बढ़ाएंगे, वो आपको मेहनत लगेगा। तो उसी हर आपने हर जो मटेरियल उठाया, दैट मेन मटेरियल शुड बिकम द योर नोट्स। जस्ट गिव मी टू मिनट्स। तो मतलब देखो, जस्ट नॉट टू बोस्ट बच्चा, बिकॉज आई हैव 10 times मोर एक्सपीरियंस देन यू। और वो इसलिए क्योंकि मैंने अपनी यूपीएससी की पढ़ाई के साथ साथ बहुत लोगों को हेल्प भी किया, मदद भी किया, पढ़ाया भी है। आई जस्ट ओपन द बुक एंड आई न्यू दिस वॉज नॉट द बुक, बिकॉज आई हैव रेड द बुक वर्बेटिम, लर्न इट वर्बेटिम, आई नो द बुक, आई नो द पॉइंट्स, आई नो द टॉपिक्स, आई नो द सारा कुछ, उसका मेन प्रिंसिपल, मेन थ्योरी, आई नो द बुक लाइक द बैक ऑफ माई हैंड। दैट इज हाउ यू शुड नो द बुक। एंड जब आप ऐसा करेंगे तब आप उसको प्रीलिम्स और मेंस दोनों के लिए पढ़ पाएंगे ना। तो ये किताब को ऐसे करने के लिए आपको स्पीड बढ़ानी पड़ेगी, मेहनत करनी पड़ेगी, रिवीजन के लिए टाइम रखना पड़ेगा, पॉइंट्स मार्क करना पड़ेगा, सिंसियरिटी आना पड़ेगा। आप सोचते होगे ना, कभी कभी कोई बच्चा है जैसे कि उसने तो लक्ष्मीकांत पढ़ ली, वो बोला हम लक्ष्मीकांत पढ़ लिए, बट ऐसे बच्चे दो चीज़ों का उनके पास एडवांटेज होता है। क्या एडवांटेज होता है? नंबर वन, अगर उन्होंने यहाँ लक्ष्मीकांत पढ़ी है तो उन्होंने वहाँ फिर इकोनॉमिक्स में कुछ काफ़ी अच्छा पढ़ लिया होगा या ज्योग्राफी काफ़ी अच्छा पढ़ लिया होगा। तीसरा उनको ग्रेट एडवांटेज क्या हो सकता है? होगा, हो सकता है कि उन्होंने अपना सब्जेक्ट में बहुत मार्क्स उठा लिया होगा। आई नो वन पर्सन जिन्होंने मैथ्स में फुल मार्क्स लिया है। तो फिर लक्ष्मीकांत पढ़ लो या लक्ष्मीकांत प्यारेलाल के गाने गा लो, आप पास तो हो ही जाओगे। जब मैथ्स में आपने फुल 300 मार्क्स ही उठा लिया तो फिर क्या रह गया? लक्ष्मीकांत प्यारेलाल के गाने गा लो, फिर तो पढ़ने की जो तो कहने का मतलब ये है कि आप तो 400 में पास ही हो जाते हैं ना, 400 450 में तो 800 में तो पास ही हो जाते हैं ना, तो 300 तो आपने मैथ्स में ही ले लिया। तो इसलिए मेरा ये कहने का मतलब, कोई बच्चे बोलते हमने लक्ष्मीकांत पढ़ लिया तो हम पास हो गए, उन लोगों ने वहाँ लक्ष्मीकांत पढ़ लिया लेकिन बाकी में क्या पढ़ लिया ये भी पूछो उनसे, और सब्जेक्ट में कितने मार्क्स ले लिए ये भी पूछो उनसे। प्लस दूसरा उनको क्या एडवांटेज होता है? There is, I believe, somebody or they have that kind of innate ability to judge कि क्या चीज़ मुझे लक्ष्मीकांत के अलावा भी पढ़ लेनी है। जैसे मैंने अभी कहा ना कि क्या टॉपिक्स आपके मोस्ट इम्पॉर्टेंट हो सकते हैं पॉलिटी में, कॉलेजियम, डेलिमिटेशन, स्पीकर का इलेक्शन, आर्टिकल 370, फिर दिस काइंड ऑफ थिंग्स, ठीक है, क्या मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स हो सकते हैं, AI क्या इम्पोर्टेंट टॉपिक है, AI के बारे में मैक्सिमम पढ़ लिया, साइबर क्राइम के बारे में मैक्सिमम पढ़ लिया, देन आपका ये डिजिटल करेंसीज जो है ये कैसे होती हैं, ब्लॉकचेन मैकेनिज्म क्या होता है, ऐसे कंप्यूटर्स कैसे वर्क करते हैं, उसका प्रॉब्लम्स क्या है, RNA वैक्सीन DNA वैक्सीन में क्या फ़र्क होता है, RNA क्या होता है, DNA क्या होता है, ऐसे मैं 100 टॉपिक लिस्ट कर सकती हूँ यहाँ खड़ी होकर के। इनफैक्ट अकेडमी शुड डू दिस फॉर द चिल्ड्रन, आप ऐसे 100 टॉपिक यहाँ लिस्ट करके दीजिए बच्चों को कि ये 100 टॉपिक तो आप बहुत अच्छे से पढ़ लो, है ना। हाँ, कि आप जैसे कि ये हो गया कि आपकी ठीक है जनरल पढ़ाई हो गई, ये हो गई कि आपकी बहुत फोकस्ड पढ़ाई होनी चाहिए, बहुत फोकस्ड पढ़ाई होनी चाहिए। अभी आ रहे कि आपके कोविड के वेरियस स्ट्रेन आ रहे हैं, स्ट्रेन क्या होता है, स्ट्रेन कैसे बनता है, जेनेटिक इंजीनियरिंग उसकी कैसे होती है, ये सारी चीज़ें, ये सारे टॉपिक अभी बायोलॉजी के बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हो गए हैं। तो ये चीज़ आप जनरल बायोलॉजी की आप किताब उठाइएगा, पूरा का पूरा बायोलॉजी पढ़िएगा, तो वो तो बहुत टफ काम है, सब बहुत बच्चा नहीं कर पाएगा, 99% बच्चा नहीं कर पाएगा। तो आप इसे ऐसा मोस्ट इम्पॉर्टेंट, मोस्ट टफ टॉपिक्स, मोस्ट करंट टॉपिक्स, उसको बहुत और गाढ़ा प्रगाढ़ रूप से पढ़ा दीजिए।
everybody wants to be an IAS officer. That is a small personal thing, क्योंकि वो हम लोग उस साल जिस साल मैंने एग्जाम दिया था 98 बैच में जो सर्विस जो आपका रिटायरमेंट एज है 58 से 60 हो गया था, तो हमारे बैच में इंडक्शन बहुत कम था, नंबर ऑफ रिक्रूटमेंट बहुत कम थी, लिस्ट बहुत छोटी थी, तो इसलिए मेरा रैंक ऐसा आया IPS में आया. तो IAS सर्विस इज मच सुपीरियर देन एनी अदर सर्विस. अभी तो हम तैयारी की बात करें, देखो बच्चा CSAT के बारे में हम बहुत डिटेल में हम नहीं बताएंगे, लेकिन हम CSAT के बारे में इतना जानते हैं कि मोटा मोटी मैथ्स एंड इंग्लिश एंड सम दैट जनरल रीजनिंग, दैट इज अ थिंग विच मैक्सिमम प्रैक्टिस विल गिव यू मैक्सिमम रिजल्ट. आजकल तो CSAT के आपके बहुत अच्छे ऑनलाइन कोर्सेज होते हैं और आपके ऑफलाइन कोर्सेज भी होते हैं. चलें, एनीथिंग एल्स?